अस्सलाम वालेकुम भाईजान। जैसा कि आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि वॉशिंग मशीन के कनेक्शन कैसे की जाए। चलो वीडियो शुरू करने से पहले जो घंटी का बटन है उसको ज़रूर ओके करना है, क्योंकि ओके करने से आपको जो लेटेस्ट वीडियो है वो जल्दी से जल्दी आपको मिल जाएंगे। चले सर इसके ये 24 स्लॉट है, 4-6 पीछे, और इसका एक ही नंबर का होता है, नंबर एक ही होता है, 2 नंबर नहीं होते ये जो वॉशिंग मशीन होती है। और इसके कनेक्शन 1 तो 3 होते हैं, छोटा और बड़ा सिरा। ये छोटा सिरा और ये बड़ा सिरा है एक साथ है ना। अब इसका एक बड़ा सिरा दूसरे साइड के बड़े सिरे से, फिर दूसरे साइड का छोटा सिरा तीसरे साइड के छोटे सिरे से, तो तीसरे साइड का बड़ा सिरा चौथे साइड के बड़े से, और 2 बाद में बचते हैं कनेक्शन छोटे सिरे। इस तरह ही अंदर वाली वेल्डिंग है। तो फिर इसको हम आगे क्या ऐसे कनेक्शन करेंगे कि ये 2 हो जाएंगी पैसे की तारें, हम इसको कर देंगे ओके, तो ये बन जाएगी मेल। चले सर आपको बताते हैं ये मुकम्मल हो गया है। ये तार, ये दूसरे छोटे साइड की तार, ये कस्टर की होगी और ये मेल। जैसा कि हमारे वॉशिंग मशीन के कनेक्शन मुकम्मल हो चुके हैं, आप देख ये 4-6 पिछले साइड, ये 24 स्लॉट। अच्छा जी, अल्लाह हाफिज़।